हेलो दोस्तों, मैं गुरु इलेक्ट्रॉनिक्स से। दोस्तों आज फिर मैं आपके लिए एक नई वीडियो लेके आया हूँ। दोस्तों आज हमारे पास एक होम थिएटर आया हुआ है जिसमें लाइट वगैरह तो सब आ रही है। इसमें ये देखिए, मैं इसको लिटा रखा है दोस्तों, खोल रखा था। इसमें दोस्तों लाइट वगैरह सब आ रही है और बस आवाज़ नहीं आ रही है। इसके अंदर गाने वगैरह भी चल रहे हैं मगर साउंड नहीं आ रहा है इसमें। आइए मैं आपको चला के दिखाता हूँ। ये देखिए इसका प्लग है दोस्त, ये मैंने लगा दिया। ये देखिए दोस्तों, इसके अंदर लाइट आ चुकी है, BT लिखा हुआ आ रहा है। और अब मैं इसको दोस्तों को फ़ोन से, अपने फ़ोन से कनेक्ट करके इसमें दोस्तों गाना भी चला के दिखाता हूँ। ये देखिए साउंड भी फुल कर देते हैं दोस्तों। फिर भी दोस्तों इसके ये वॉल्यूम देखिए, आपको एक बार मैं वॉल्यूम भी दिखा देता हूँ। तो देखिए 49-50 पूरे वॉल्यूम है, मगर इसमें दोस्तों आवाज़ नहीं आ रही है। तो देखिए वॉल्यूम पूरे 50 है और ये वॉल्यूम भी दोस्तों पूरा का पूरा फुल कर रखा है, फिर भी इसके अंदर साउंड नहीं आ रहा है। अभी कोई फ़ायदा नहीं है दोस्तों। तो अब दोस्तों इसके अंदर करना क्या है, हमारी तो ऑडियो बन रही है। इसके अंदर हमें जो 6 पिन का वॉल्यूम है हमारा, ये देखिए मैं आपको गौर से दिखा देता हूँ। ये देखिए जिस पर तार लगे हुए हैं, 6 पिन का वॉल्यूम है ये हमारा। यहाँ पे देखिए ये जो इसको वॉल्यूम को ये वाला, ये दोस्तों हमें चेंज करना है। और चेंज करके दोस्तों डायरेक्ट इसी को चेंज कर दिया करें। अगर ऑडियो आ रही है तो अपने आप दोस्तों इसका साउंड आ जाएगा। देखिए दोस्तों हमने इसमें नया वॉल्यूम लगा दिया है, ये देखिए। और तारों का जंपर दोस्तों, ये जो प्रिंट थे यहाँ पे प्रिंट गया हुआ है, इस वाले का प्रिंट यहाँ पे गया हुआ है और इस वाले का प्रिंट दोस्तों यहाँ पे गया हुआ है। तो मैंने इसको टाके अलग अलग टाके मार दिए हैं, यहाँ से हटा के यहाँ मार दिए। ये देखिए नया वॉल्यूम डाला। ये देखिए हमारा पूरा रंग वॉल्यूम ये था हमारा। ये जंग लग के दोस्तों इसको बिल्कुल भी ख़राब हो चुका है। ये देखिए इस पर कितना सारा जंग लगा हुआ है। चलिए दोस्तों अब से चला के देखते हैं। पहले हमारा कोई भी साउंड वगैरह नहीं आ रहा था, कि ब्लूटूथ जो बोलता है वो भी नहीं आता दोस्तों। ये देखिए आपके सामने तार लगाते हैं। The Bluetooth device is ready to pair. देखा दोस्तों, The Bluetooth device is connected successfully. देखिए ब्लूटूथ बोलने लग गया दोस्तों ये, और साउंड फर्स्ट क्लास आने आ गया है। तो दोस्तों इसी मोबाइल से मैं दोस्तों वीडियो बना रहा हूँ। तो इसमें साउंड जब वीडियो बनती है तो दोस्तों ऑडियो इसकी आप कोई भी गाना वाना नहीं चला सकते हैं, क्योंकि इसकी ऑडियो फिर यहाँ से ये वीडियो कट जाएगी। और मेरे पास एक ही मोबाइल है ये फ़िलहाल, आपको सिर्फ ये आवाज़ सुना सकता हूँ मैं। ये देखिए दोबारा भी सुना देता हूँ। ब्लूटूथ पहले नहीं बोल रहा था दोस्तों, ये ब्लूटूथ बोलने लग गया है। The Bluetooth device is ready to pair. अभी दोस्तों इसका The Bluetooth device ये देखिए successfully. वॉल्यूम भी दोस्तों हमारा काम कर रहा है फर्स्ट क्लास। ये देखिए एक बार और चला के आपको दिखा देता हूँ। Device is ready to pair. देखिए The Bluetooth device is connected successfully. ठीक है दोस्तों। तो कभी भी अगर ऑडियो आ रही है तो वॉल्यूम दोस्तों सीधे वॉल्यूम चेंज कर दो। वॉल्यूम चेंज करके दोस्तों आपका होम थिएटर ओके, बिल्कुल ओके हो जाएगा। तो दोस्तों अगर ये छोटी सी जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हुई है तो दोस्तों वीडियो को शेयर कर दें, ताकि और भी किसी एक आम आदमी को भी दोस्तों ये वीडियो मिल जाए, तो उसका घर में भी बंदा कोई भी रिपेयर कर सकता है। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, और दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब कर देना। चलो देखिए, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।